आज पैकेजेस फाउंडेशन और ट्रांसपेरेंट हैंड्स के ताउन से एक फ्री मेडिकल कैंप का इनेकाद किया गया है, जहाँ पे दरअसल के कटाव की वजह से काफ़ी नुकसान हुआ है। ये कैंप आज सुबह से जारी है, जिसमें लेडी डॉक्टर्स और मेल डॉक्टर्स दोनों मौजूद हैं। जैसा कि डॉक्टर से बातचीत के दौरान में हमारे सामने आया है कि यहाँ पे हाइजीनिक कंडीशंस की वजह से स्किन डिजीज़ काफ़ी ज़्यादा हैं, इस हाल का मर्ज़ काफ़ी ज़्यादा बच्चों में डायग्नोज हो रहा है, जिसके लिए अकॉर्डिंगली मेडिसिन दी जा रही हैं। इस सिलसिले में मैं ट्रांसपेरेंट हैंड्स और उनकी टीम का शुक्रगुज़ार हूँ, जिन्होंने इस दूर अफ्तादा मुकाम को इस काम के लिए चुना। इसके साथ साथ पैकेजेस फाउंडेशन, जिनका इस सारे कारखाने के सिलसिले में तामुन रहा। आज मैं आया हुआ हूँ मौज़ा लुंडी पिताफी तहसील जतोई। यहाँ पे फ्लड की वजह से जो डिस्ट्रक्शन हुई, उस पे जो है ना, ये ट्रांसपेरेंट हैंड की तरफ से मेडिकल कैंप लगाया गया है इस इलाके में। तो यहाँ पे जो डिज़ास्टर की सिचुएशन है वो बहुत बुरी है। अब फ्लड की वजह से जो स्किन डिजीज़ हैं, मलेरिया की सिचुएशन बहुत ज़्यादा है। थैंक यू ट्रांसपेरेंट हैंड कि इन्होंने मुझे यहाँ पे दावत दी, मैं आया, इनके साथ मिलकर हम यहाँ पे कैंप कर रहे हैं। इंशाल्लाह हम आगे भी इनके साथ ताउन करते रहेंगे और ट्रांसपेरेंट हैंड का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ दोबारा। थैंक यू।